सिगरेट नोशी है, अल्कोहल का इस्तेमाल या साइनोसाइट्स का वो पुराना मरीज़ होता है जिससे नाक बंद हो जाती है, नाक की हड्डी बढ़ जाना या गदूद बढ़ जाने की वजह से भी ये लोग मुतासर हो सकते हैं, या बाज़ औक़ात नींद की गोलियों का इस्तेमाल के बुरे असरात से भी ये तंगी तकलीफ़ आ जाती है। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम अहबाब को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज जो मौजू है वो उस पे बात करेंगे, वो है जी खराटे। खराटे एक अपना गरम खुश्क नब्ज़ का ये मसला है। तो सांस की नाली का जो रास्ता है, तंग हो जाना, सांस लेने में जो सोते हुए दुश्वारी का सामना होता है, रास्ता तंग होता है और सांस लेते हुए आवाज़ें आती हैं जिन्हें हम खराटे कहते हैं। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं, तो जिनमें एक तो वजूहात सिगरेट नोशी है, अल्कोहल का इस्तेमाल या साइनोसाइट्स का वो पुराना मरीज़ होता है जिससे नाक बंद हो जाती है, नाक की हड्डी बढ़ जाना या गदूद बढ़ जाने की वजह से भी ये लोग मुतासर हो सकते हैं, या बाज़ औक़ात नींद की गोलियों का इस्तेमाल के बुरे असरात से भी ये तंगी तकलीफ़ आ जाती है, जिसकी वजह से सांस की नालियाँ और फेफड़ों की नालियों में सुकेड़ पैदा हो जाता है। तो ऐसे लोग जो सीधा सोते हैं, करवट लेकर नहीं सोते, मोटापे का शिकार होते हैं, या इनका गला जो है वो चर्बीला होता है, मोटा होता है, तो ऐसे लोगों में ये वजूहात हो सकती हैं। अलामात में क्या होगा, ऐसे लोगों को रात को सोते हुए अचानक उठ बैठेंगे, इन लोगों की नींद पूरी नहीं होगी, ये सारा दिन थकावट सी महसूस करेंगे और इनके मिजाज में चिड़चिड़ापन आ जाएगा, स्ट्रेस के ये मरीज़ होंगे, डिप्रेशन के मरीज़ होंगे। और अगर इस मर्ज़ का जो खराटे तक है, अगर इसका इलाज प्रॉपर ना किया जाए तो आगे चलकर कई मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि दिल के अमराज़ हैं, शुगर के या ब्लड प्रेशर के मरीज़ हो जाएंगे, और बिलखसूस ये फालज के मरीज़ हो सकते हैं। तो सांस लेने की इनमें जो इनकी जो कमी बेशी है, उससे हम इस मर्ज़ की शिद्दत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो लिहाजा उस शिद्दत को मद्देनज़र रखते हुए हम इसका इलाज करेंगे। अगर नॉर्मल है तो आप 5 शदीद से इसका हल कर सकते हैं। 5 शदीद में चीज़ें आती हैं: सूंड 5 तोला, निशादर 2 तोला और फिल स्याह 1 तोला। इसका सफ़ूब बना के एक माशा की खुराक दिन में 3 बार पानी से इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह ये खराटों से जान छूट जाएगी। अगर शिद्दत अख्तियार कर चुका है, मसला पुराना हो चुका है, तो इसके साथ 6 त्रियाक दें। 6 त्रियाक में हल्दी 15 तोला है और शीर मदार 1 तोला अच्छी तरह खरल कर लें। खरल करके इसका भी सफ़ूब बना लें। अब एक माशा की खुराक 5 शदीद की, 2 रत्ती की खुराक 6 त्रियाक की, दोनों को मिक्स करके आप पानी से लें तो इंशाल्लाह, और ये तकरीबन 1 माह मुसलसल इस्तेमाल करने से आप इस मर्ज़ से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।